जैसे कि इस वीडियो के अंदर है कि बच्चा साउंड निकाल रहा है और डिफरेंट साउंड जो होते हैं इनको हम ग्रांटिंग या मूनिंग कहते हैं। बच्चे की पैदाइश के बाद बाज़ औक़ात बच्चा ऐसे साउंड्स निकालता है जिसका पता करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है और ये एक इमरजेंसी सिचुएशन होती है। इसमें ये भी हो सकता है कि बच्चे का टेम्परेचर ज्यादा ठंडा हो या टेम्परेचर ज्यादा बच्चे का टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो। इन दोनों सूरतों में बच्चे ऐसे साउंड निकालता है। नंबर 2, बच्चा अगर प्री मैच्योर पैदा हो जाए, टाइम से पहले पैदा हो जाए, तो भी ऐसे साउंड्स निकालता है। नंबर 3, बच्चे को कोई कार्डिक इशू है, बच्चे के दिल में सुराख है, उस वजह से भी बच्चे ऐसे साउंड निकालता है। या बच्चे को पैदाइशी तौर पर नमूनिया हो या बच्चे को कोई ना कोई सेप्सिस इन्फेक्शन चल रहा हो जिसकी वजह से बच्चा अपना जो जब पैदा होता है उसके बाद ऐसे साउंड्स निकालता है जिसे हम ग्रांटिंग कहते हैं। ये एक बहुत इमरजेंसी सिचुएशन होती है जिसमें हमें बच्चे को बिल्कुल भी नहीं कोई घर में ट्रीट करना होता या उस पर कोई टोटका करना होता। हमें फौरन इसको अपने बच्चों के डॉक्टर के पास लेके जाना होता है और बच्चों को नर्सरी की जरूरत होती है। अगर पहले कुछ घंटों के अंदर आपका डॉक्टर ये फाइंड आउट कर ले कि आपके बच्चे को एग्जैक्ट रीजन क्या है, तो आपके बच्चे की जान बचाई जा सकती है।